Too many days in the darkness. We're running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. With every start, we are born again. Open your heart, spend this time in your head. Hello and welcome back to the Indian Travel Diaries. I'm Shatabdi and I'm a travel vlogger. Right now I'm standing at the Jammu Kashmir Tourism Resort here in Sonmarg, and yahan se hum shuru karne wali apni journey to Ladakh. The last episode was about our journey from Delhi till Sonmarg, where I had showed you the road conditions and also about the stopovers that we had. In this video, I'll be taking you forward into the Union Territory of Ladakh. Today onwards starts our Ladakh adventures. But before we start, I would request you to please subscribe to my channel and tap on that bell icon to never miss an update from us. So now, let's start our journey. Drive East. आर्मी का कॉन्वॉय बहुत लंबा चल रहा है, सो वी डिसाइडेड टू हैव आवर ब्रेकफास्ट. सो अभी इनका काफिला तो ये लास्ट था, शायद खत्म हो गया, बट इसके पीछे अब लोगों की लाइन लगी हुई है, कमर्शियल ट्रक्स, कमर्शियल बसेस एंड देन पीपल. सो या आई थिंक इट्स अ लॉन्ग वे. सो हमने अपनी मैगी बना ली है जैसे कि आप लोगों ने देखा. हम अपना ब्रेकफास्ट कर लेंगे तब तक, एंड उसके बाद जैसे ही काफी लगातार होता है वी विल स्टार्ट अगेन. सो द ट्रेचरस रोड ऑफ द जोजीला पास इज ओवर एंड वी हैव रीच्ड द जीरो पॉइंट. And right here is a signboard saying that welcome to Ladakh. It's a gateway to Ladakh and we are just about to enter Ladakh. So we thought of stopping here for some time before we continue our journey further into the Union Territory of Ladakh. जोजीला पास करने के बाद वी थॉट ऑफ यू नो चेकिंग आर टायर प्रेशर वंस बिफोर मूविंग ऑन. तो हम अभी भी जीरो पॉइंट में ही हैं, यहीं पे खड़े होकर के हमने चेक कर लिया. अमेजिंग व्यू. Entered Ladakh and Ladakh mein jo hamara first stop hone wala hai, that is going to be the Kargil War Memorial in Dras, and that is about 45 kilometers from the zero point Zojila. We have entered Kargil and jab aap Kargil enter karte ho to do check posts hai. Ek check post pe aapko apna RT-PCR test report dikhana padta hai aur sath hi wo on spot rapid antigen test bhi karte hai. Uska negative result aane par hi wo aapko parchi dete hai, they give you two slips and then only you are allowed to go forward. And at the second check post they register your vehicle number and all the details and check ki aapne rapid antigen test karwaya ki nahi piche wale check post pe, and then wo aapko aafir aage jane dete hai. कश्मीर के रास्तों की खूबसूरती अलग थी और ये लद्दाख के रास्तों की खूबसूरती अलग है. इट्स ऑल बैरन बट इट्स सो ब्यूटीफुल. Thank you.
War Memorial was built by the Indian Army in the town of Dras, commemorating the 1999 Kargil War between India and Pakistan. There are several cannons and fighter planes on display here. Kargil War Memorial mein COVID ki wajah se kafi restrictions hai. You cannot go beyond certain points and you cannot really go around the entire War Memorial and see all the things in display there. But haan, wahin pe thoda sa time spend kiya and then we are now on our way towards the Kargil main town and then hum raat ko jahan rukenge us taraf hum aage badhenge. द्रास के कारगिल वॉर मेमोरियल से कारगिल टाउन करीबन 55 किलोमीटर की दूरी पे है। कारगिल टाउन में एंट्री फी है 50 रुपए का। कारगिल पहुंच के हमने सबसे पहले किया लंच और फिर हमने अपनी जर्नी शुरू की सुरु वैली की ओर। श्रीनगर से सोनमर्ग होते हुए जोजिला पास क्रॉस करके हम आए कारगिल वॉर मेमोरियल में द्रास में। फिर द्रास से हम कारगिल आए और कारगिल से हमें श्रीनगर ले हाईवे को छोड़कर जाना था सुरू वैली की ओर। सुरू वैली कारगिल डिस्ट्रिक्ट का एक वैली है अलोंग साइड सुरू रिवर विच इज अ मेजर ट्रिब्यूटरी ऑफ इंदस रिवर। परफेक्ट स्पॉट आज रात के कैंपिंग के लिए। अब गाड़ी नीचे उतारनी है। आज का डिनर होने वाला है रेडी टू ईट पनीर और दोपहर में जो हमने लंच किया था फ्राइड राइस लिया था वो हम एक ही प्लेट खा पाए थे, दूसरा प्लेट हमने पैक करवा लिया था। सो वी हैव दैट विद अस। सो फ्राइड राइस और पनीर, दिस इज़ वन ऑफ माय फर्स्ट एक्सपीरियंस ऑफ दिस काइंड, कार कैंपिंग एंड यू नो जस्ट बाय आवरसेल्फ्स प्रिपेयरिंग आवर मील एंड ईटिंग। ओह आई फील सो गुड, इट्स अमेजिंग। बढ़िया, इस व्यू के साथ इस एक्सपीरियंस में ये वाला खाना बहुत ही बढ़िया। सो आई वॉज सो एक्साइटेड अबाउट दिस कार कैंपिंग, द फर्स्ट वन इन लाइफ। ओह आई एम सो एक्साइटेड, नींद बस आ जाए इस एक्साइटमेंट के मारे में। अब यहाँ से सीधा वो ननकुन पीक है, कल सुबह सनराइज होगा, देखते हैं कैसा लगता है, हम भी देखेंगे आपको भी दिखाएंगे। बट अभी के लिए गुड नाइट। Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. With every
रेडी टू हिट द रोड अगेन. धूप आ गई है, 8:30 टाइम हो रहा है. ब्रेकफास्ट कर लिया हमने यहीं पे, वही अगेन रेडी टू ईट पोहा कैरी कर रहे थे. वी एट दैट एंड नाउ वी आर गोना स्टार्ट आवर जर्नी. कल रात को जो हमने कार कैंपिंग करी थी बेमा पुर्तिक चे विलेज से थोड़ा सा आगे जाकर के नुनकुन व्यू के साथ, वहां से निकल के हम अभी जा रहे हैं मैत्रेय बुद्धा का स्टैचू देखने एंड यहां से फिर हम जाएंगे आगे बढ़ेंगे लामायुरु की तरफ. अभी सुबह सुबह नहीं. दीजिए दीजिए. थैंक यू सो मच. बिरयानी नहीं खाएगा? नहीं नहीं, अभी ब्रेकफास्ट करके आए ना. कहाँ जा रहे हो सर? ये बुद्ध का वो देख कर डेट के लिए. हाँ जी हाँ जी हाँ जी, उधर ही जा रहे हैं. फ्रॉम सर. ओके थैंक यू सो मच. हाँ कहाँ से? दिल्ली से आए. ओके सर, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया. ऑल राइट. अमेजिंग हॉस्पिटैलिटी. रू अफ़ज़ा पीरे मुहर्रम की वजह से लोकल्स ने हमें ये दिया, भाई मजा ही आ गया. हम लोग कहाँ जा रहे हैं, कहाँ लेके जा रहे हो हमें बताओ? कौन सा स्टैचू? बुद्धा का स्टैचू, मैत्रेयी बुद्धा का स्टैचू जो बना था 7th century में, मतलब 7वीं शताब्दी में. आज से कितने साल पहले? 1400 years पहले बनाया था. यहाँ पे भी लोग रहते थे तभी, है ना? उन्होंने बनाया था. तुम लोगों को पता है बुद्धा के बारे में? नहीं, अभी स्कूल में पढ़ोगे ना. So we are about to see the Buddha statue of Katsikhar. Oh my god, दिल की धड़कन तेज हो गई. These things excite me so much. Oh, there it is. वहाँ जाएंगे. You see? It's there. So this is the Maitreyi Buddha carving of Katsikhar, which was carved in 7th century AD. This is a detour of around 6 kilometers from the Shankhu market in Kargil. Come here if you're highly interested in these things just like me. And this is quite remote. You need to walk and this is amazing. Aao yahan pe, dil khush ho jayega. अपना नाम भी बता दो प्लीज. क्या नाम है? इम्तियाज. इम्तियाज. और तुम्हारा? जुल्फी. सॉरी, जुल्फी. जुल्फी. इम्तियाज और जुल्फी हमें यहाँ पे लेके आए गाइड करते हुए. सिखार के मैत्री बुद्धा के स्टैचू को देख करके हम ड्राइव करके वापस आ गए हैं कारगिल टाउन तक. अभी वी आर गोइंग टू सी अनदर सच बुद्धा कार्विंग ऑन द रॉक्स विच इज इन मुलबेग, नियर द मुलबेग मॉनेस्ट्री. अगर आप कात्सिखार नहीं जाते हो फिर भी आप ये मुलबेग वाले मॉनेस्ट्री में इस बुद्धा के कार्विंग को देख सकते हो. आई विल गिव यू द डिटेल्स वेरी सून, कीप वॉचिंग.
have arrived at the Maitri Buddha carving of Mulbeek. Let's go and see it. Mulbeek ka Maitri Buddha carving Kargil se 45 kilometers dur Leh ke raaste mein hai. It's not clear when exactly the carving was created, but according to modern scholars, it dates back to somewhere around 8th century, 8th Shatabdi. So that's the Maitri Buddha of Mulbeek. It's right by the side of Srinagar Leh Highway. Just keep an eye and you'll be able to see that. Do not navigate on Google Maps saying Mulbeek Monastery. It will lead you somewhere else near Kargil. So it's in Mulbeek actually. You may rather navigate to Paradise Restaurant, which is exactly opposite to the Maitri Buddha carving here in Mulbeek. जो हमें ये एक पर्टिकुलर पीक दिख रहा है इट्स सो ब्यूटिफुल दैट वी कुड नॉट स्टॉप आवरसेल्फ्स फ्रॉम स्टॉपिंग एंड क्लिकिंग पिक्चर्स टेक अ लुक यू सी दैट इट्स लाइक अ पाम सही में इस एंगल से तो एकदम ऐसा लग रहा है ऐसे किसी ने आशीर्वाद दिया हुआ है जस्ट द पीक लुक्स लाइक दिस वी आर एट नामिक ला वी आर क्रॉसिंग थ्रू नामिक पास पास मीन्स ला इन लद्दाखी सो दिस इज द नामिक ला एंड रोड कंडीशंस काफी अच्छे हैं यहाँ के नो इश्यूज एट ऑल एकदम मस्त बढ़िया रोड है और व्यूज भी यहाँ के बहुत सुंदर है फातुला से 15 किलोमीटर दूर है लामायुरु जिसे मूनलैंड भी कहा जाता है नाइट स्टे के लिए हमने लामायुरु को चूज किया लामायुरु में कई सारे छोटे गेस्ट हाउसेस एंड होम स्टेज है हमने कोई बुकिंग नहीं करवाई हुई थी लामायुरु पहुंच के एक दो गेस्ट हाउसेस देखने के बाद हमने आमची गेस्ट हाउस को सिलेक्ट किया ये हमें पसंद आया 800 रुपए में ये बेसिक रूम नाइट स्टे के लिए काफी था इन द नेक्स्ट एपिसोड ऑफ माई लेट्स एक्सप्लोर लद्दाख सीरीज आई विल टेक यू टू द टाउन ऑफ ले वाया थ्री ब्यूटिफुल मॉनेस्ट्रीज ऑफ लद्दाख एंड ऑल्सो द मैग्नेटिक हिल स्टे ट्यून्ड एंड सब्सक्राइब इफ यू हैवंट ऑलरेडी एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो देन प्लीज गिव इट अ थम्स अप एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली अंटिल नेक्स्ट टाइम Bye-bye.